आप हैरान रह जाएंगे कि इन तीनों जानवरों के माँ और बाप बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। नंबर 1, म्यूल मीवल। ये नर गुधे और मादा घोड़ी का मिलाप है। इसमें घोड़े जैसी ताकत और गुधे जैसी बर्दाश्त होती है, जो उसे बोझ उठाने के लिए बेहतरीन बनाती है। नंबर 2, लीगर लाइगर। ये नर शेर और मादा टाइगर का क्रॉस है। ये दुनिया की सबसे बड़ी बलि है, जिसमें शेर जैसा सिर और टाइगर जैसी धारियां और तैराकी की सलाहियत होती है। नंबर 3, पिजली बियर। ये पोलर बियर और ग्रीजली भालू का कुदरती हाइब्रिड है। उसका जिस्म सफेद और भूरा मिक्स होता है और उसमें दोनों भालुओं की खूबियां पाई जाती हैं।